নমস্কার, আপনারা দেখছেন জিবিএনআই নিউজ শিলিগুড়ি। এই মুহূর্তে আপনাদের সামনে একটি আপডেট নিউজ নিয়ে আসলাম। দেখতে পাচ্ছেন জিবিএনআই নিউজ শিলিগুড়ির পর্দায় আপনাদের কাছে পনেরোই আগস্টের দিনে কিন্তু উদ্বোধন হতে চলেছে বাগডোগরা গ্যালাক্সি হাসপাতালে ডায়ালাইসিস পরিষেবা। ডায়ালাইসিস পরিষেবার জন্য কিন্তু আপনারা যারা বাগডোগরাবাসী এবং পার্শ্ববর্তী এলাকার লোকজনেরা কিন্তু শিলিগুড়ি যেতে হয়, কিন্তু বাগডোগরায় কিন্তু এই ডায়ালাইসিস পরিষেবা আজ পনেরো আগস্টের দিন শুভ উদ্বোধন হতে চলেছে। বাগডোগরা গ্যালাক্সি হসপিটাল ডক্টর সায়ন দত্ত এবং ডক্টর বিবেক গৌরবের তত্ত্বাবধানে কিন্তু ডায়ালাইসিস পরিষেবা চালু হতে চলেছে। এবং দেখতে পাচ্ছেন কিন্তু উদ্বোধনী অনুষ্ঠান ফিতে কেটে উপস্থিত রয়েছে কিন্তু আপার বাগডোগরা গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান সঞ্জীব সিনহা। আপার বাগডোগরা গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান সঞ্জীব সিনহা কিন্তু এসেছেন উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে, এবং সঙ্গে রয়েছেন কিন্তু ডক্টর সায়ন দত্ত এবং ডক্টর বিবেক গৌরব। ডক্টর বিবেক গৌরব যিনি একজন নেফ্রোলজিস্ট অ্যান্ড রেনাল ট্রান্সপ্লান্ট কনসালটেন্ট, কিন্তু উপস্থিত অতিথিগণকে কিন্তু উত্তরীয় পরিয়ে কিন্তু সম্মান জানানো হচ্ছে। এবং প্রদীপ জ্বালিয়ে কিন্তু উদ্বোধনের শুভ উদ্বোধন করছেন আপার বাগডোগরা গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান সঞ্জীব সিনহা। আপনাদের আরেকবার জানিয়ে দিই, কিডনি পেশেন্ট যারা রয়েছে কিন্তু তাদের কিন্তু জন্য একটি বিশাল বড় সুখবর। বাগডোগরায় প্রথমবার কিন্তু শুরু হতে চলেছে কিডনি ডায়ালাইসিস পরিষেবা, এবং এই ডায়ালাইসিস পরিষেবা কিন্তু গ্যালাক্সি হসপিটাল আপার বাগডোগরা গ্যালাক্সি হসপিটালে ডক্টর বিবেক গৌরবের তত্ত্বাবধানে নেফ্রন কিডনি টোটাল কিডনি কেয়ার যে সংস্থা রয়েছে সেই নেফ্রনের সঙ্গে কিন্তু গ্যালাক্সি হসপিটালের যৌথ উদ্যোগে কিন্তু এই পরিষেবা আজ পনেরোই আগস্টের দিন শুভ উদ্বোধন করে কিন্তু চালু হতে চলেছে। থোড়া ব্যাক হয়ে যায় না, রিবিন কাটে গেছে। দিশু এটা এটা লাগতে পারে, এটা পিছনে একটু করে দাও না। এই মুহূর্তে কিন্তু গ্যালাক্সি হাসপাতালের কিডনি ডায়ালাইসিস পরিষেবা উদ্বোধন করে ফিতে কেটে উদ্বোধন করছেন কিন্তু আপার বাগডোগরা গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান সঞ্জীব সিনহা। এবং আমাদের আপনাদের কিন্তু ঘুরে দেখাবো সেই ডায়ালাইসিস যে পরিষেবা চালু হতে চলেছে সেই ডায়ালাইসিসের পুরো রুমটি। দেখতে পাচ্ছেন এখানে কিন্তু দুটি বেড এবং দুটি ডায়ালাইসিসের মেশিন রয়েছে। নিউক্লিয়াস
নিউ এসি চলা দো ভাই এসি অন করো तो ऐसे उनको जैसे ब्रीफ कर रहे हैं अगर उनको जैसे सर थोड़ा बिजी है दो से स्टार्ट कर लेते हैं 20 तक का प्लान है 20 मशीन नाम पर ये तो क्यों ये चलो सिचुएशन विशु कि सबसे सस्ते फ्री कर रहे हैं हम और ऐसे भी सर जनरल चार्ज जो है जिसके पास सस्ते सस्ते कार्ड नहीं है पहला मतलब जो और जगह 2000 ले रहे हैं हम लोग सिर्फ 39 ले रहे हैं तो ऐसा ही अच्छा है मतलब अफोर्डेबल डायलिसिस हमें नो प्रॉफिट नो लॉस पे काम कर रहा है क्योंकि ये इसके बारे में हमारे काफ़ी जानकारी है क्योंकि हमारे मम्मी का जब किडनी का प्रॉब्लम होता है डायलिसिस के लिए सिलीगुड़ी लेके जा रहे थे ओके वही सर रेगुलर सर एक्चुअली ये कैसे बैकग्राउंड कैसे खुला था ना सर एक मेरी पेशेंट थी আপনারা শুনলেন কিন্তু কিডনি ডায়ালিসিসের জন্য কিন্তু স্বাস্থ্যসাথী কার্ড যে রয়েছে সেটিও কিন্তু গ্রহণযোগ্য সেটি কিছুদিন পরেই কিন্তু চালু হতে চলেছে এবং নেফ্রনের যে বাকি ব্রাঞ্চগুলো রয়েছে সেখানে কিন্তু স্বাস্থ্যসাথী কার্ড অলরেডি কিন্তু হয়ে গেছে কথা বলে নেব কিন্তু বাগডোগরা আপার বাগডোগরা গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধানের সঙ্গে এক বহুত নেক কাম হ্যাঁ গ্যালাক্সি নে যে उद्योग लिया ये काफ़ी सराहना है कि बागडोगरा में इस तरह का यूनिट अभी तक नहीं था फर्स्ट टाइम बागडोगरा में गैलेक्सी ये किया तो इसके लिए उन लोग का हम काफ़ी अभिनंदन करते हैं कि आने वाला दिन में अभी तो दो यूनिट से चालू किया तो काफ़ी पेशेंट तो इस इलाका में जैसे नक्सलवाड़ी खड़ीवाड़ी बागडोगरा हाँ शिव मंदिर तक जितना भी आदमी सिलीगुड़ी जाने के लिए दिक्कत होता था अभी उन लोग का ये सुविधा होगा कि अभी बागडोगरा में नज़दीक मिलेगा लेकिन ये यूनिट और ज़्यादा होने से और अच्छा है धीरे धीरे और ज़्यादा करेंगे ये हमारा आशा है स्वास्थ्य साथी कार्ड भी यहाँ पे फैसिलिटीज है इसको लेके क्या हाँ इन लोग पहले ही हमको बता चुके थे कि स्वास्थ्य साथी कार्ड हर हॉस्पिटल में एक्सेप्ट नहीं कर रहा है लेकिन इन लोग हमको प्रॉमिस किया कि स्वास्थ्य साथी कार्ड को लेके उन लोग एक्सेप्ट करेंगे और उसमें जितना भी सुविधा होगा उन लोग देंगे हम चाहते हैं कि ये हॉस्पिटल आगे बढ़े और पब्लिक को सेवा करे पब्लिक सुस्त हो अच्छे हो हाँ यहाँ से पब्लिक के पास ये होना चाहिए कि हम एक जगह आके हम कम से कम रिलीफ होके हम जा रहे हैं ये हॉस्पिटल का एक मोटो होना चाहिए कि हम पेशेंट को किस तरह अच्छा करके बाहर भेजें ये पब्लिक हॉस्पिटल का भी गुडविल बढ़ेगा ये इनका डॉक्टर लोग भी जितना भी है काफ़ी अच्छे हैं हम जानते हैं कि इन लोग अच्छा ही करेंगे और हमको इसको शुभकामना के लिए हम स्वतंत्रता दिवस भी आज है और आज ही के दिन ये उद्घाटन देखिए ये स्वतंत्रता की 75 साल बाद 76 साल में पैर रखा ये स्वतंत्रता में जो देश में धीरे धीरे जितना आगे बढ़ा है और टेक्नोलॉजी इतना आगे चला गया कि अभी हम लोग का प्रीवियस जितना भी प्रॉब्लम था वो धीरे धीरे सॉल्व हो रहा है लेकिन जितना भी सॉल्व होगा वो प्रॉब्लम आते रहेगा और जितना भी प्रॉब्लम आते रहेगा वो सॉल्व होते रहेगा क्योंकि टेक्नोलॉजी आगे जा रहा है और देश भी आगे जा रहा है तो सबका ये अच्छा होगा स्वतंत्रता के लिए ये एक अच्छी बात है देश के लिए এই মুহূর্তে কিন্তু কথা বলে নেব ডক্টর সায়ন দত্ত যান গ্যালাক্সি হসপিটালের যিনি একদম একদম বহুত ফায়দা হোক মতলব জি কিছু মেরা ফিল্ড মে তো কই কই ডেলিভারি বাহার সে ভী আতা হ্যায় ডেলিভারি হোনে কে বাদ বহুত জাদা ব্লিডিং হোকে কিডনি শাট ডাউন হো জাতা হ্যায় উন লোগো কো এমার্জেন্সি ডায়ালিসিস চাহিয়ে হোতা হ্যায় তো রিগার্ডিং ইয়ে ফেসিলিটি হোনে কে বাদ हम लोगों को आगे क्या करना पड़ता था मेडिकल कॉलेज या दूसरा जगह भेजना पड़ता था फॉर डायलिसिस ओनली तो अभी ये गैलेक्सी से कोई भी मदर अभी रेफर होके बाहर जाने का कोई मतलब आगे जैसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और रिगार्डिंग नॉट ओनली दिस ये जो पहाड़ में आसपास में जो पहाड़ में जो लोग हैं उन लोगों को ना क्रॉनिक हाइपरटेंसिव पेशेंट है वो लोग मैक्सिमम जितना भी देखा गया है प्रीवेलेंस एंड उन लोगों को किडनी डिजीज़ भी बहुत ज़्यादा होता है यहाँ पे प्रीवेलेंस के बारे में एग्जैक्टली डॉक्टर विवेक बहुत अच्छे से बोल सकता है तो क्रॉनिक किडनी डिजीज़ लेके पेशेंट घूम रहा है बहुत जगह जा रहा है जाना आना ये सब में तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होता ही है उन लोगों को हफ्ते में किसी का दो बार हफ्ते में किसी का तीन बार भी लगता है
तो यहाँ पे होने से उन लोगों को बहुत ज़्यादा सुविधा होगी ऐसे लगता है मुझे। माय नेम इज़ डॉक्टर श्रावण दत्ता। जिसु जी थोड़ा सा बता दीजिए, आप मैनेज करते हैं हॉस्पिटल में, कितने ऐसे पेशेंट आते हैं जिसको सिलीगुड़ी जाना पड़ता था? प्रथम ही स्वाधीनतार 75वां वर्ष उपलक्षे आप हमार भारतवासी के शुभेच्छा अभिनंदन जानाई, पाशापाशी आज के डॉक्टर विवेक गौरवर उद्योगे हमारा बागडोगड़ा विशेषकर पानी टैंकी बॉर्डर थे शुरू कर लेदि प्राय सिटी सेंटर पर्त को डायलिसिस सेंटर नहीं तो बागडोगड़ा प्रथम एक डायलिसिस सेंटर चालू हलो। प्रधान साहेब एकटू आगे बोलो विशेषकर स्वास्थ्यसाथी विषय स्वास्थ्यसाथी हमारे अप्रूवाल हो गए खूब द्रुत हमें 500 किट्स पे जाब স্বাস্থ্যসাথীর মাধ্যমে আমরা প্রচুর গরিব পেশেন্টদেরকে আমরা পরিষেবা দেবো, আমরা অঙ্গীকারবদ্ধ। আমি প্রধান সাহেবকে রিকোয়েস্ট করবো যাতে উনি স্বাস্থ্যসাথীর বিষয়ে একটু দেখেন, আমরা যাতে খুব দ্রুত কিটস আর পাসওয়ার্ডটা পেয়ে যাই। পাশাপাশি শ্রাবণ স্যার বিবেক স্যার বলেছেন যে আমরা এখানে আজকে প্রায় 6 মাস রানিং গ্যালাক্সি হাসপাতাল, আমরা একদম মানে সুলভ মূল্যে একদম কম খরচে যে কোনো বিষয়ে সহযোগিতা করা, ওটি সংক্রান্ত পেশেন্টের পরিষেবা আমরা প্রায় 6 মাস ধরে করে আসছি। আমাদের সাথে বিবেক স্যার যুক্ত হয়েছেন, আমরা আশা করি ডায়ালিসিসের ক্ষেত্রেও আমরা এই সমস্ত অঞ্চলের যারা পেশেন্ট বা রোগী তাদেরকে আমরা স্বল্প মূল্যে একদম যেটা হচ্ছে আমাদের হাসপাতালে প্রয়োজনীয় খরচ স্যার আগেও বলেছিল সেটা নিয়ে আমরা হয়তো ডায়ালিসিস চালু করব। ইভেন কি বিবেক স্যার নিজের জীবন শুরু করার সময়টা উনি প্রচুর পেশেন্টকে বাড়িতে নিয়ে গিয়ে নিজের গাড়িকে উনি বিনামূল্যে ডায়ালিসিস করেছেন, উনি এখানেও করবেন। আমরা সকলে মিলে এখানে যারা আমরা আজকে আছি সকলে মিলে একটা নতুন একটা উদ্যোগ আমরা গ্রহণ করেছি, আশা করি আমরা সবার সহযোগিতা পাবো। এ বিষয়ে আমি হাসপাতালের পক্ষ থেকে আপনাদের প্রত্যেককে যারা এখানে আসছেন যে কটা চ্যানেল যারা আসছেন তাদের প্রত্যেককে আবার 75তম স্বাধীনতা দিবসের শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন। উজ্জ্বল আসছে, উজ্জ্বল এই মুহূর্তে কিন্তু কথা বলে নেব নেফ্রোলজিস্ট স্পেশাল ডাক্তার বিবেক গৌরব। जय हिंद, मैं डॉक्टर विवेक गौरव। मैं आज अपना सारा मेमोरीज एक लड़की के नाम पे डेडिकेट करना चाहता हूँ जो हमारी बहुत प्यारी पेशेंट थी, नाम नहीं लूँगा, अब वो इस दुनिया में नहीं है इवेंचुअली, तो वो इस रीज़न की थी बागडोगरा। और मैं जब नया नया इस सिटी में आया था तो मैं अपने कंट्री के लिए बहुत ही डेडिकेटेड और अपने काम के लिए बहुत ही डेडिकेटेड लड़का हूँ। वो बहुत गरीब बच्ची थी, उसके पास इतने पैसे नहीं होते थे कि वो अपना ट्रैवल अलाउंस करके हमारे सेंटर पर आके डायलिसिस करे। तो मुझे अभी अच्छे से याद है कि मैं उस समय रोज गाड़ी लेके उसके घर आता था, फिर मैं उसको अपने कार में बैठाता था और उसको डायलिसिस करता था और उसको अपने कार से वापस छोड़ने आता था। ये सिलसिला 1.5 साल तक चलता रहा, फिर इवेंचुअली मैं बिजी होते चला गया और एक दिन उसका डायलिसिस डे शेड्यूल्ड था, वो लड़की बाई बस आ रही थी, रास्ते में उसकी बहुत तबीयत खराब हो गई तो शायद वो नहीं कर पाई अपना जर्नी आगे तक कंप्लीट। तो मैं काफ़ी डीप स्टेट और काफ़ी चिंतित और काफ़ी उदास हो गया था इस बात को लेके कि यार ये क्यों हुआ, मैं इतना दिन तक किया आज क्यों नहीं जा पाया, मैं इतना बिजी क्यों हो गया हूँ कि मैं अपने पेशेंट्स के पास नहीं जा पाया। फिर हमने ये कसम खाई कि हम एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करेंगे तो जिससे हम लोग के पास तक चले जाएं और वहाँ पे डायलिसिस देना शुरू करें लोगों को। हमने घर में भी जो लोग अफोर्डेबल है हम उनके घर घर में भी डायलिसिस मशीन्स लगा रहे हैं और बागडोगरा में भी हमने डायलिसिस मशीन लगाए और पूरा ये सेंटर उस लड़की के नाम पे मैं डेडिकेट करता हूँ। थैंक यू। কথা বলে নিলাম কিন্তু ডক্টর বিবেক গৌরব, নেফ্রোলজিস্ট অ্যান্ড রেনাল ট্রান্সপ্ল্যান্ট ব্যবসা নিয়ে এবং মেশিনের ব্যাপারে আমরা কিছু তথ্য জানব। সো ये एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का फ्रेजिनियस का मशीन है जिसको हम डायलिसिस मशीन कहते हैं। ये एक आर्टिफिशियल किडनी होता है, ठीक है, तो बस ये इतना बड़ा होता है कि ये हम लोगों के शरीर के अंदर नहीं डाल सकते, इसीलिए लोगों को इसके पास आना पड़ता है। ये क्या काम क्या करती है एग्जैक्टली जो किडनी करता है, ये हमारे ब्लड को सफाई करता है। अगर आपकी किडनी फेल है सर तो ये इसमें बहुत ज्यादा घबराने की बात नहीं, क्योंकि फॉर्चुनेटली आपकी किडनी फेल है, इंसानों ने सिर्फ एक ही आर्टिफिशियल मशीन बनाया है ऑर्गन वाइज, वो है डायलिसिस मशीन, इट इज एन आर्टिफिशियल किडनी।
तो इसमें एक मरीज को हफ्ते में 3 बार आके अपने खून की सफाई करनी होती है। काफी सेफ और सिक्योर प्रोसीजर है और हमारा बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव डायलिसिस प्रोसीजर है। थैंक यू। थैंक यू।